विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी को महाकौशल में एक बड़ा झटका लगा है। दरअसल बीजेपी के पूर्व सांसद बोध सिंह भगत समेत कई नेता कांग्रेस में शामिल हुए हैं। पीसीसी चीफ कमलनाथ ने सभी को कांग्रेस की सदस्यता दिलाई है। प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पहले नेताओं के दल बदल का दौर लगातार जारी है। इसी कड़ी में बालाघाट से बीजेपी के पूर्व सांसद बोध सिंह भगत कांग्रेस में शामिल हुए हैं। वहीं सामान्य निर्धन वर्ग कल्याण आयोग के अध्यक्ष शिव चौबे के भतीजे सुमित चौबे ने भी कांग्रेस का दामन थामा है। बुधनी के जाट व भाजपा नेता राजेश पटेल भी कांग्रेस में शामिल हुए हैं। इसके साथ ही रीवा सरपंच संघ के अध्यक्ष दिलीप सिंह ने भी कांग्रेस की सदस्यता ली है। सभी अपने सैकड़ों समर्थकों के साथ पीसीसी दफ्तर पहुंचकर कांग्रेस पार्टी ज्वाइन की है। पूर्व मुख्यमंत्री व पीसीसी चीफ कमलनाथ ने इन सभी नेताओं को कांग्रेस की सदस्यता दिलाई है।